ये बच्चों का फ़ोटो शूट चल रहा है। यहाँ पर बच्चे देखो, खुशी लवे इसकी वीडियो बना रही है। ठीक है, अब उसे दिखा रही है कि ये ठीक नहीं बनी है, ये ऐसे नहीं बनी है। आपको दिखाओ जगह जगह यहाँ पर एक टेम्पलेट लगा रखा है कि जैसे यहाँ पर बतख रहती है, बतख है यहाँ। भाग कर जा, भाग कर जा, चढ़ जा, चढ़ जा। खुशी आ गई है नाव निकले, बैठ गए। देखो नाव जैसा कुछ बना हुआ है यहाँ पर। शाम तो आप भी बैठ सकते हो, यमुना के पास भी। हवा तो चलती है। चलो यहाँ पर आउट टाइम डलवाने के लिए कोई वो नहीं है। आने का तो टाइम डलवा लिया, मोबाइल नंबर लिख लिया, सब कुछ हो गया, टेम्परेचर नाप लिया, लेकिन बाद में जाने का आउट टाइम इन्होंने नहीं डलवाया। अब टाइम हो रहा है, टाइम क्या हो गया, 5:45 के आसपास टाइम हो रहा है और हम अब घर जा रहे हैं। ठीक है, चलो।